बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज जो रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है ट्रीटमेंट फॉर एनी टाइप ऑफ इन्फेक्शन। आइदर चेस्ट इन्फेक्शन है या आपका आउटर कोई भी इन्फेक्शन है, तो उसको हम कैसे रिजॉल्व करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए होगी कच्ची हल्दी। ये इस तरह की होती है कच्ची हल्दी। रॉ टर्मेरिक, 1 कप ऑफ मिल्क एंड 3 टेबल स्पून जो है वो हमने शुगर ली है। वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हो। तो ये जो रॉ टर्मेरिक है, हमने जो कच्ची हल्दी ली है, इसको हमने इस तरह की ये होती है, ये देखें, इस फॉर्म में हमें मिलती है मार्केट से, सब्ज़ी वाली शॉप से, किसी से भी आप ले सकते हैं। तो इसको हमने पील आउट कर लेना है और इसको पील आउट करके इसका छिलका उतार के हमने इस तरह से ये स्मॉल पीसेस में इसको ले लिया कर लिया। तो इसके जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये एक्सीलेंट एंटीसेप्टिक का काम करती है। इसका मतलब है कि ये एक बेहतरीन मरहम है। किसी भी तरह का आपका कट्स या इंजरीज़ आपको हो जाती है बॉडी में, तो उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। एंटी वायरल है, एंटी बैक्टीरियल है। ये स्किन्स के डिफरेंट प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए भी, एयर पोल्यूशन से भी सिक्योर करती है आपको, और बेटर डाइजेशन में हेल्प करती है कि आपका जो निज़ाम है हाजमे को दुरुस्त करती है। एंड मेंटेन्स ब्लड शुगर लेवल, आपके जो है ब्लड का जो शुगर लेवल है उसको मेंटेन करती है, ब्लड को प्योरीफाई करती है, ठीक है, खून को जो है साफ़ करने का काम भी ये करती है। बहुत सारे इसके जो हैं बेनिफिट्स हैं। आप दूसरी हल्दी यूज़ करोगे जो आम मार्केट में मिलती है, तो वो उस पर हमें श्योरिटी नहीं होती कि वो असल है भी या नकल हमें मिल रही है, जो पाउडर फॉर्म में हमें अवेलेबल होती है। उसकी बजाय आप खुद लेके इस तरह से तो इसको यूज़ करोगे तो इसका जो है वो बेनिफिट्स 100% आपको मिलेगा। डिफरेंट बच्चों में, बड़ों में चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, निमोनिया हो जाता है, सांस लेने में जैसे दुश्वारी पेश आ रही होती है, तो उसका ये बहुत ही बेहतरीन इलाज है जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। इसके लिए हमें ये हल्दी जो हमने पील आउट करके छील के रखी हुई है, ये हम लेंगे, जग में डालेंगे। ये 1 मग ऑफ मिल्क, ये हमने जग में डालना है। थ्री टेबल स्पून जो हमने शुगर ली थी, एज़ पर योर टेस्ट आप बढ़ा या कम कर सकते हो। अब इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को 2 मिनट तक। ये देखिए, ये मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है अच्छे से 2 मिनट तक। अब इसको हम अपने मग में डाल देंगे। अब इसे हम नीम गरम करके जो है वो इस्तेमाल करेंगे। नीम गरम करके पी लेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव, बहुत ही हेल्दी और एंटी बैक्टीरियल एंड एंटी इन्फेक्शन जो है वो आपके लिए ड्रिंक तैयार है। अब इसको आपने ऐसे ही नहीं लेना, नीम गरम करके तो फिर आप इस्तेमाल करोगे। माइक्रोवेव ओवन में तकरीबन 1 से 2 मिनट तक आप रख लो तो ये नीम गरम हो जाएगा, और गर्म आप लोगे तो इसका रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा आएगा, और आपके हर तरह का जो इन्फेक्शन है, पेन में आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। किसी भी टाइप का आपका पेन है तो वो पेन से आपको ये ड्रिंक जो है वो निजात देगा। निमोनिया जैसे आजकल बच्चों को हो जाता है, सर्दी में बहुत ज़्यादा मुफीद है। चेस्ट इन्फेक्शन में ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।